तिरुपति के पहाड़ों पर बालू नाम का एक छोटा सा बंदर रहता था। बालाजी मंदिर के पास एक बुढ़ी अम्मा लड्डू प्रसाद लेकर जा रही थीं। उनका पांव फिसला और प्रसाद जमीन पर गिर गया। बालू दूर से देख रहा था। छोटा सा बंदर भागकर आया और प्रसाद को उठाकर संभालकर अम्मा को वापस दे दिया। अम्मा ने लड्डू बालू को आशीर्वाद के साथ दे दिया। बालू खुश होकर मंदिर की सीढ़ियों पर बैठ गया। हवा मीठी सी चल रही थी, घंटी की आवाज आ रही थी। उसने लड्डू को प्यार से खाया और धीरे से बोला, बालाजी सबका ख्याल रखते हैं।